तो काफ़ी लोग मुझसे नीचे कमेंट में पूछते हैं कि भाई आपकी छोटू गैंग कहाँ गई, आप काफ़ी दिन हो गए छोटू गैंग को नहीं दिखा रहे हैं। तो ये है मेरी छोटू गैंग और ये लोग बिल्कुल ठीक हैं। तो आज आप लोग इनको काफ़ी टाइम के बाद देख रहे हैं, तो आप लोग मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा इन लोग की जो ग्रोथ है वो इंक्रीज़ हुई या फिर नहीं। वैसे अब ये लोग मुझे काफ़ी बड़े लगने लगे हैं और ये टोटल 7 हैं। और आप लोग मुझे नीचे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि मैं इन लोगों को मिनी पाउंड में शिफ्ट कर दूं या फिर इसी टैंक में रहने दूं या फिर इनका टैंक भी अपने बिग टैंक की तरह डेकोरेट करूं। और यहाँ पर जैक अपने खेल में लगा हुआ है, जब ये खेलता है किसी पे भी ध्यान नहीं देता है। और यहाँ पर मेरे बजीज भी आराम से बैठे हैं। बाकी वीडियो अच्छी लगे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।